Assalamualaikum students, how are you all? So that you are good and fine by the grace of Almighty Allah Subhanahu wa Taala. Myself, Mr. Vidya Bahar, your science teacher, and again I am present with you people. Before moving towards our today's lecture, I want to make sure that you guys are taking all the precautionary measures and you are staying at home and you are not going outside without any particular reason, and also you are not teasing your parents at your homes in that pandemic situation, and you are very cooperating and doing studies. And also I hope that you are doing all the tasks and work and doing study with whatever your teachers have sent to you or given to you. You are taking proper attention or taking proper interest in that. Okay, now move our today's lecture. अपने lecture की तरफ जाते हैं. In the previous lecture we have completed our topic. Now let's open your books, take a review, and let's start our today's topic. So open your books, open page number 106 here, sorry, 107. In yesterday's topic we have seen small intestine, and we have also seen what kind of enzymes which are present in the intestine or intestinal juice, that is amylase, proteases, lipase and carbohydrates, and we have seen the function of these enzymes as well. Then we have seen the cross section of small intestine, and we have seen a small projection like structure in the small intestine that is called villi, and the function of villi is to increase the surface area as well as to absorb the better absorption of food molecules. Okay, and we have also seen that food stains small intestine for 5 to 6 hours. Then we have seen the appendix, which is present at the junction of small intestine and large intestine, and it contains good bacteria which are very helpful in digestion. And we have also seen one more thing under the heading of appendix, is that herbivores or animals that eat plants have larger intestine as compared to humans. Okay. Which enable them to digest the cellulose in plants or what. Then we have seen large intestine. Here we have seen that our food store in rectum for 12 to 24 hours. Here water, vegetables and cellulose plant cell wall called phages passes into the form small intestine, passes into the large intestine. Okay. At the end of the topic, I have given you few questions and I have told you that to find out the answer of these questions by yourself. Now I am discussing the answer of these questions with you guys. I hope that you have done it. आपने ये किया होगा. Now question number 1 is, what is duodenum? Duodenum is the first part of the small intestine. Where is bile made? Bile is made in the gallbladder. What two jobs does bile do? दो काम क्या करता है bile? It neutralizes and stomach and emulsifies fats. Okay. What is pancreatic juice made? Okay. Where is pancreatic juice made? कहाँ बनता है? Pancreas में बनता है. Where is intestinal juice made? In the wall of the small intestine. Name the enzymes in pancreatic juice and explain what they do. Pancreatic juice के names again here. We have the names of the pancreatic juices and their function. Okay, name the enzymes in the intestinal juice. Explain what they do. Okay, again, आपके जो ये वाले हैं
आपके एंजाइम इंटेस्टाइनल जूस में भी प्रेजेंट हैं और पैंक्रियाटिक जूस में भी आपके यही एंजाइम्स मौजूद हैं. ओके एंड वो एक्सप्लेन व्हाट दे डू. इनका फंक्शन ऑलरेडी इनके साथ लिखा है. ओके व्हाट आर द एंड प्रोडक्ट्स ऑफ द डाइजेशन ऑफ फूड. डाइजेशन ऑफ फूड का एंड प्रोडक्ट क्या है. ग्लूकोज अमाइनो एसिड फैटी एसिड एंड ग्लाइसेरॉल एज द एंड प्रोडक्ट ऑफ द डाइजेस्टेड फूड. ओके हियर इट इज मेंशन द एंड प्रोडक्ट. द एंड प्रोडक्ट ऑफ डाइजेशन आर ग्लूकोज अमाइनो एसिड फैटी एसिड एंड ग्लाइसेरॉल. ओके नंबर 9 वेयर इज अपेंडिक्स. अपेंडिक्स कहाँ होती है एंड एक्सप्लेन बाई द अपेंडिक्स ऑफ रैबिट. ऑफ अ रैबिट इज मच लार्जर than appendix of a human. Appendix is present at the junction of small intestine and large intestine. Okay, and in many herbivores or such as rabbits, the appendix is large to assist in the digestion of cellulose in the plant cell wall. Okay, here you got the answer. In many herbivores such as horses and rabbits, the appendix is much larger. Okay. Here it is mentioned the answer. यहाँ पर आपको आंसर मिल जाएगा. That's why I have told you that the answers are present in your book. Now come towards our today's topic, that is enzymes. Okay, what enzymes are? Enzymes क्या होते हैं and what are their function और इनका function क्या होता है. Enzymes are biological catalyst. Biological catalyst क्या करते हैं, speed up करते हैं chemical reaction. ठीक है, that's why these are catalyst. They actually don't take part in the reaction, but they themselves don't take part in the reaction, but it speed up the reaction. Like this mean they speed up a chemical reaction. Biological catalyst kya karte hain, speed up karte chemical reaction ko, but are not broken down or changed by it. लेकिन खुद ना तो टूटते हैं और ना ही चेंज होते हैं. मीन्स खुद रिएक्शन में पार्ट नहीं लेते, बट उस केमिकल रिएक्शन को बढ़ा देते हैं, स्पीड अप कर देते हैं, उसकी स्पीड तेज कर देते हैं. दे लोअर द अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड फॉर अ केमिकल रिएक्शन टू टेक प्लेस. यानी कि केमिकल रिएक्शन को होने के लिए जो एनर्जी रिक्वायर्ड होती है बायोलॉजिकल कैटलिस्ट, अगर फॉर एग्जांपल उनको 5 जूल्स एनर्जी रिक्वायर्ड है, तो ये उसको डिक्रीज करके 2 जूल्स कर देंगे. यानी कि अमाउंट ऑफ एनर्जी जितनी रिक्वायर्ड होती है उससे कम कर देते हैं. किस लिए रिक्वायर्ड होती है, केमिकल रिएक्शन को. ओके एंजाइम्स ब्रेक डाउन लार्ज फूड मॉलिक्यूल्स इंटू स्मॉलर वन. क्या करते हैं, लार्ज फूड मॉलिक्यूल्स को कन्वर्ट करते हैं स्मॉल वन में. स्टार्च प्रोटीन एंड फैट आर बिग मॉलिक्यूल्स, बड़े मॉलिक्यूल्स हैं. ग्लूकोज अमाइनो एसिड फैटी एसिड एंड ग्लाइसेरॉल आर स्मॉल मॉलिक्यूल्स. ये आपके एक कन्वर्जन और डाइजेशन के एंड प्रोडक्ट क्या है, ये वाली थी ना आपकी ग्लूकोज अमाइनो एसिड फैटी एसिड एंड ग्लाइसेरॉल, तो वो क्या है, स्मॉलर मॉलिक्यूल्स हैं. विच कैन एंटर द ब्लड स्ट्रीम इजीली, जो आपके ब्लड में आसानी से शामिल हो सकते हैं. एंजाइम्स हैव स्ट्रेंज नेम्स. एंजाइम्स के अजीबोगरीब नाम होते हैं, बट यूजुअली एन एंजाइम्स नेम गिव्स यू अ क्लू अबाउट व्हाट इट डज. लेकिन अक्सर क्या जो एंजाइम का नाम होता है वो आपको इस बात के बारे में क्लू दे रहा होता है, हिंट दे रहा होता है कि वो क्या काम करता है. फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर कार्बोहाइड्रेट्स. देखो कार्बोहाइड्रेट्स से ही मतलब पता चल रहा है कि ये किसको ब्रेक डाउन कर रहा है. कार्बोहाइड्रेट्स यानी कि शुगर को ब्रेक डाउन कर रहा है. इजी माइलेज ब्रेक डाउन स्टार्च इनटू सिंपल शुगर्स लाइक दिस. यानी कि स्टार्च को सिंपल शुगर में ब्रेक कर. हियर इज द पिक्चर, डायग्राम है, ये देखें स्टार्च के मॉलिक्यूल हैं, लार्ज मॉलिक्यूल हैं, या आपके एंजाइम्स हैं. क्या कर रहे हैं, ब्रेक करके इनका छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स, देखेंगे एज चेन ऑफ मॉलिक्यूल, के पूरे मॉलिक्यूल की चेन है, पार्ट ऑफ स्टार्च मॉलिक्यूल, ये पार्ट है. ठीक है, एंजाइम से वर्क किया, इनको ब्रेक डाउन किया और इनको
सिंपल फॉर्म में लिया है। ठीक है, स्टार्च मॉलिक्यूल्स आर मेड अप ऑफ ग्लूकोज मॉलिक्यूल। स्टार्च मॉलिक्यूल ग्लूकोज के मॉलिक्यूल से मिलकर बने हैं। द ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स आर जॉइंट टुगेदर लाइक अ स्ट्रिंग ऑफ बीड्स, जैसे तस्बीह के दाने नहीं होते, ठीक है, उससे जुड़कर, उस तरह जुड़कर ग्लूकोज के मॉलिक्यूल बने हैं, स्टार्च के मॉलिक्यूल बने हैं। ग्लूकोज आपस में, समझ लें आपकी बीट है, तस्बीह है जो आपकी, ठीक है, तो उसमें ये जो तस्बीह के दाने हैं और ये सारे मॉलिक्यूल। कार्बोहाइड्रेट एंजाइम कट्स द लिंक, ये जो लिंक बना हुआ है, जो थ्रेड है वो आपका लिंक है, दैट होल्ड्स द स्ट्रिंग ऑफ द ग्लूकोज, जो ग्लूकोज की स्ट्रिंग को थामे हुए हैं मॉलिक्यूल्स टुगेदर एक साथ। इसके एंजाइम क्या करेंगे, इसको कट करेंगे कभी यहाँ से कभी यहाँ। ओके, द ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स आर नाउ फ्री, देखिए फ्री हो गए, जैसे तस्बीह की रस्सी तोड़ दी जाए तो वो क्या हो गए, फ्री हो जाएंगे सारे दाने, बिल्कुल इसी तरह से द ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स आर नाउ फ्री एंड कैन बी ऑब्जॉर्ब इन टू द ब्लड स्ट्रीम, अब ये आपके खून में शामिल हो सकते हैं। नॉट ऑन द फिश, द सेम सॉर्ट ऑफ थिंग हैपेंस व्हेन प्रोटीन एंड फैट्स आर डाइजेस्टेड, बिल्कुल वो वैसा ही वर्क होगा जैसे आपका प्रोटीन पर भी वैसा, फैट्स पर भी वैसे वर्क होगा जैसे आपका किस पर हुआ था, आपका स्टार्च मॉलिक्यूल पर हुआ था। ओके, एंजाइम्स कॉल्ड प्रोटीएज, देखिए प्रोटीएज से प्रोटीन लग रहा है आपको, एंजाइम का नाम है प्रोटीएज, वो क्या करता है, ब्रेक डाउन प्रोटीन इनटू अमीनो एसिड मॉलिक्यूल, प्रोटीन को ब्रेक डाउन कर रहा है अमीनो एसिड के मॉलिक्यूल्स में। लाइपेज एंजाइम, लाइपेज एक एंजाइम है दैट ब्रेक्स डाउन फैट्स इनटू फैटी एसिड एंड ग्लाइसरॉल मॉलिक्यूल, फैट्स को यानी कि लिपिड्स को किस में कन्वर्ट कर रहा है, लाइपेज से लिपिड, ठीक है, लिपिड फैट का नेम है, फैटी एसिड और ग्लाइसरॉल मॉलिक्यूल में। When your food is churning around in your stomach, जब आपकी food churn हो रही होती है stomach के अंदर, and intestines और intestine के अंदर the enzymes are hard at work, enzymes सब काम कर रहे होते हैं breaking down the food molecules, food molecule को break करने। Here is a diagram, look at this, this is a glucose molecules, okay, starch molecules cannot, glucose है और starch molecules cannot get through the intestine, intestine में शामिल नहीं हो रहे, एंजाइम इन वर्कअप करता है, वॉल्स ऑफ इंटरसाइनस रिजॉल्व करती है और ये ब्लड में चल जाता है। ओके, हियर इज फ्यू क्वेश्चंस अगेन एज वेल, बट यू हैव टू डू सेम, यू हैव टू फाइंड द आंसर ऑफ दीज क्वेश्चंस बाय योरसेल्फ। नाउ व्हाट अफेक्ट्स एंजाइम, एंजाइम को क्या चीज अफेक्ट करती है। द वे एंजाइम्स वर्क इज अफेक्टेड बाय चेंजेस इन टेम्परेचर एंड एसिडिटी और पीएच, या जो एंजाइम वर्क करते हैं उनको क्या अफेक्ट करता है, टेम्परेचर का चेंज और पीएच यानी कि एसिडिटी। ईच एंजाइम वर्क बेस्ट एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर एंड लेवल ऑफ एसिडिटी, यानी कि हर एंजाइम का अपना टेम्परेचर होता है जिस पर वर्क करता है और पर्टिकुलर एसिडिटी और पीएच लेवल होता है। कुछ लो पीएच पर अच्छा वर्क करते हैं, कुछ हाई पीएच पर अच्छा वर्क करते हैं, कुछ हाई टेम्परेचर पर वर्क करते हैं, कुछ लो टेम्परेचर पर वर्क करते हैं। Amylase in an enzyme found in saliva in the mouth. Mouth के अंदर आपका थूक, saliva कहते हैं थूक को, उसमें एक enzyme मौजूद है जिसका नाम है amylase. Amylase help in the digestion of starch into glucose. Starch को glucose में convert करता है. Some simple experiment can be carried out to find out how quickly amylase break down starch at different temperatures. एक simple experiment करके हम पता चला सकते हैं कि अमाइलेज कितनी जल्दी ब्रेक डाउन करता है स्टार्च को मुख्तलिफ टेम्परेचर पर और मुख्तलिफ पीएच लेवल पर। हियर इज एक्सपेरिमेंट्स, हाउ डज टेम्परेचर अफेक्ट एंजाइम, आपको कहा है एंजाइम पर दो चीजें अफेक्ट करती हैं, पीएच एंड टेम्परेचर, ठीक है, तो आपको इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू प्रूफ करना है कि क्या अफेक्ट आता है। A pair of test tube, दो test tube लेनी है on with 1 cm of saliva and with 10 cm cube of starch solution, यानी कि आपने 10 cm cube मेयर करके starch solution लेना है और 1 cm cube saliva लेना। In a beaker of ice, देखिए ice होगी तो temperature कम होगा, ठीक है, in a beaker of water जहाँ पर temperature आपका 37 degree centigrade होगा और in a beaker of boiling water जहाँ पर पानी boil हो रहा होगा,
दोनों टेस्ट ट्यूब में एक में आपका एक ही सेम इमेज है, ठीक है। अ पेयर ऑफ टेस्ट ट्यूब्स, 1 सेंटीमीटर ऑफ क्यूब ऑफ स्लाइवा, स्लाइवा है और स्टार्च है, ठीक है। ये काम करना है आपने, और इसको बर्फ में रख देना है, इसको 37 डिग्री सेंटीग्रेड के टेम्परेचर पर रख देना और इसको बॉइलिंग वाटर में रख देना है। 5 मिनट आपने रखना है, आफ्टर 5 मिनट, 5 मिनट के बाद द स्लाइवा एंड द स्टार्च सॉल्यूशन इन ईच बीकर आर मिक्स्ड। दोनों को देखिए, दोनों डिफरेंट ट्यूब्स में थे, एक में स्टार्च था, एक सॉरी इसमें स्टार्च है, इसमें स्लाइवा, दोनों को मिक्स करेंगे, ठीक है। एवरी मिनट अ सैंपल इज टेकन फ्रॉम ईच टेस्ट ट्यूब एंड एडेड टू आयोडीन ऑन स्पॉटिंग टाइल, ठीक है। स्पॉटिंग टाइल्स हैं ये, आपने क्या करना है, सैंपल इज टेकन फ्रॉम ईच टेस्ट ट्यूब, हर टेस्ट ट्यूब से सैंपल लेना है, देखिए मिक्स करेंगे तो उसके बाद, और उसके ऊपर जब आप सैंपल ले लेंगे उसके ऊपर आयोडीन डालेंगे। व्हेन द आयोडीन स्टॉप टर्निंग ब्लू ब्लैक द एंजाइम हैज ब्रोकन डाउन द स्टार्च टू ग्लूकोज, जब एंजाइम ब्रोक करेगा स्टार्च को ग्लूकोज में तो उसका कलर क्या हो जाएगा, ब्लू ब्लैक हो जाएगा, ठीक है। आयोडीन का अपना कलर कुछ और है, ठीक है, आप जब उससे टेस्ट करेंगे तो उसका कलर ब्लू ब्लैक होना स्टार्ट हो जाएगा। जब वो ब्लू ब्लैक होना स्टार्ट होना बंद कर दे तो इट्स मीन एंजाइम्स ने ब्रोक कर लिया स्टार्च को ग्लूकोज, ओके। दिस इज द टेस्ट। इवन अ स्लाइट चेंज इन बॉडी टेम्परेचर कैन अफेक्ट द वे एंजाइम्स वर्क इन द ह्यूमन बॉडी, हल्का सा टेम्परेचर में चेंज भी आपके एंजाइम की वर्किंग को अफेक्ट करता है, ओके। हियर इज द टेस्ट फॉर पीएच अफेक्ट ऑफ पीएच और एंजाइम, आपने क्या करना है, 10 सेंटीमीटर की वो स्टार्च सॉल्यूशन लेना है, 3 टेस्ट ट्यूब में ले लेना है, ठीक है। और एक में आपने एसिड डालना है और एक में अल्कली डालना है। एसिड की पीएच क्या है, 4 इज एडेड टू 1 टेस्ट ट्यूब। प्योर वाटर जिसकी पीएच 7 है उसे 2nd टेस्ट ट्यूब में डालना है और 3rd टेस्ट ट्यूब में पीएच 11 है। बेस की पीएच हाई होती है, एसिड की पीएच कम होती है, ठीक है। जितनी ज्यादा पीएच कम होगी उतना ज्यादा एसिड स्ट्रांग होगा, जितनी ज्यादा पीएच ज्यादा होगी उतना ज्यादा बेस स्ट्रांग होगा। आपने उसके बाद क्या करना है, 1 सेंटीमीटर क्यूब ऑफ स्लाइवा, फिर उसके बाद आपने इतना स्टार्च लिया उसमें एसिड नॉर्मल वाटर यानी कि जिसकी पीएच 7 है और बेस डालना, उसके बाद उसमें आपने इतना स्लाइवा ऐड करना है। एवरी मिनट और सेकेंड इज टेकन, सैंपल लेना है हर मिनट बाद हर टेस्ट ट्यूब से और उसमें आयोडीन ऐड करना है। When the iodine stop turning blue black, the enzyme has broken down the starch to glucose. उसके बाद आपने चेक आउट करना है कि कितनी देर में आपको आपके किस पीएच में आपके जो एंजाइम है जल्दी कन्वर्ट हो रहे हैं, किसमें टाइम ले रहे हैं, ठीक है। अगेन हियर इज फ्यू क्वेश्चंस, आपके कुछ क्वेश्चन है, यू हैव टू ट्राई टू फाइंड द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन बाय योरसेल्फ। हियर वी हैव कंप्लीटेड आवर चैप्टर नंबर 8, ओके। फूड एंड डाइजेशन यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। इंशाल्लाह इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल डू द एक्सरसाइजेस, आप लोगों ने एक्सरसाइज खुद कोशिश करनी है, ठीक है। मैं आपको जो एक्सरसाइज है वो एज अ होमवर्क टास्क दे रही हूँ, आपने मल्टीपल चॉइसेस, ट्रू फॉल्स और फिलिंग द ब्लैंक्स वगैरह खुद करनी है। इंशाल्लाह इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस दिस एक्सरसाइज आंसर, ओके। हम इस एक्सरसाइज के आंसर्स डिस्कस करेंगे एंड आई विल सेंड यू द PDF ऑफ द वर्क ऑन फ्राइडे, ओके। फ्राइडे को आपको जितना कॉपी में वर्क करना होगा इस चैप्टर का वो मैं आपको सेंड कर दूंगी। आई होप दैट यू विल डू नीट एंड क्लीन वर्क, आप बहुत ज़्यादा साफ सुथरा काम करेंगे एज यू आर डूइंग इन योर क्लासेस, रेगुलर क्लासेस, जैसे आप अपने रेगुलर क्लासेस में कर देते। ओके गाइज, इंशाल्लाह वी विल मीट इन नेक्स्ट लेक्चर, टिल देन आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, टेक ऑल द प्रिकॉशनरी मेजर्स विच इज मैंडेटरी। अगेन आई एम रिक्वेस्टिंग टू यू ऑल दैट टेक प्रिकॉशन, स्टे सेफ एंड स्टे होम, ओके। इंशाल्लाह वी विल मीट टुमारो, टिल देन अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, फी अमानुल्लाह।